राजस्थान में सरकारी हॉस्पिटल से मिलने वाली खांसी की दवा के जहरीले असर की वजह से एक और मासूम की जान चली गई। खांसी की दवा से बच्चों की मौत का सिलसिला थमने का नाम नहीं ले रहा है। ताजा मामला चूरू जिला मुख्यालय का है, जहां 6 साल की अनस की आकस्मिक मौत की वजह परिजन सरकारी अस्पताल की खांसी की दवा बता रहे हैं। खांसी की दवा की वजह से अब तक 4 बच्चों की मौतें बताई जा रही हैं, जिसमें सीकर के श्रीमाधोपुर, 2 भरतपुर और 1 चूरू में हुई। हालांकि अधिकारियों की ओर से इस मामले में अभी तक कोई आधिकारिक जानकारी नहीं दी गई है।